Hello everyone, today we will learn phonic sound of I. आज हम पढ़ेंगे I साउंड। लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था A, E साउंड पढ़े थे, राइट करवाए थे सारे वर्ड्स। आज मैं आपको I साउंड कंफर्म करूंगी। I साउंड को कैसे पढ़ना है, कैसे इसके वर्ड्स रिलेटेड हैं I से, वो हम सभी आज राइट डाउन करेंगे और पढ़ेंगे 1 बाय 1, या फिर हम अपने बच्चों को पढ़ाएंगे। बच्चों को आपको आई पर कॉन्सेंट्रेट कराना है कि इन दिस वर्ड्स, इन द ऑल वर्ड्स, आई वर्ड्स इज द कंपल्सरी। ये आई जो वर्ड है, आपका आई लेटर है, वो हर वर्ड में आना चाहिए। तो आप लोग यहाँ पे आई साउंड पढ़ रहे हैं, तो हम आई साउंड पर ही कॉन्सेंट्रेट करेंगे, फोकस करेंगे। आई एन, इन। अब हम देखेंगे कि इन साउंड से कितने वर्ड्स बन रहे हैं। आई एन, इन। बी आई एन, बी का साउंड होता है वा। बी आई एन, विन। सी एच का साउंड है चा, सी एच साउंड चा। चिन, सी एच आई एन, चिन। एफ का साउंड है फा, एफ आई एन, फिन। पी का साउंड है पा, पी आई एन, पिन। एस का साउंड है शा, सा, एस आई एन, सिन। टी का साउंड है टा, टी आई एन, टिन। नाउ स्टार्ट आई पी, इप। इप साउंड से कितने वर्ड्स बन रहे हैं। डी, डी का साउंड है डा, डी आई पी, डिप। एच, एच आई पी, हिप। एच का साउंड है हा, एच आई पी, हिप। एल का साउंड है ला, एल आई पी, लिप। एन साउंड ना, एन आई पी, निप। आर साउंड रा, आर आई पी, रिप। एस साउंड सा, एस आई पी, सिप। नाउ स्टार्ट आई टी, इट। बी का साउंड है बा, बी आई टी, बिट। एफ साउंड फा, एफ आई टी, फिट। एच साउंड हा, एच आई टी, हिट। के एन आई टी, यहाँ पे के इज साइलेंट। के यहाँ साइलेंट क्यों है, या कोई भी वर्ड साइलेंट कब होता है, इसका वीडियो मैंने बनाया है, मैं आपको दूसरे वीडियो में अंडरस्टैंड कराऊंगी। नाउ स्टार्ट के एन आई टी, नेट। यहाँ पे के साइलेंट है। एल आई टी, लिट। एल का साउंड है ला, एल आई टी, लिट। पी का साउंड है पा, पी आई टी, पिट। आई डबल एल, ईल। डी, ड का साउंड है डी, डा, डी आई डबल एल, डील। एफ आई डबल एल, फा। एफ का साउंड फा, एफ आई डबल एल, फील। जी, जी का साउंड है गा। जी का साउंड यहाँ गा क्यों है, ये इसका भी वीडियो मैंने बनाया है, मैं उसमें अंडरस्टैंड कराऊंगी। जी, गा, जी आई डबल एल, गिल। एच का साउंड है हा, एच आई डबल एल, हिल। के का साउंड है का, के आई डबल एल, किल। एम का साउंड है मा, एम आई डबल एल, मिल। देयर इज सम पिक्चर्स, सो नाउ आइडेंटिफाई विद द पिक्चर्स। बच्चों को पिक्चर से आइडेंटिफाई कराने में काफी आसान रहता है और बच्चे इंटरेस्टेड भी रहते हैं। नाउ स्टार्ट बी आई एन, बिन। पी आई एन, पिन। डब्ल्यू आई एन, विन। एस आई पी, सिप। जी आई पी, जिप, जिप। पी आई डबल एल, पिल। एच आई डबल एल, हिल। एस आई टी, सिट। अब मैं आपको कुछ न्यू साउंड्स भी हैं जो मैंने एक्स्ट्रा राइट डाउन किए हैं, कुछ वही हैं जो आपने अभी पढ़ लिए हैं। तो एक बार फिर से रिवीजन करते हैं इन्हीं साउंड्स का, आई साउंड्स का। तो आई जी, एग। बी आई जी, बिग। पी आई जी, पिग। D I G,
dig, FIG fig, RIG rig, WIG wig. Now start IN, in, BIN bin, CHIN chin, FIN fin, PIN pin, SIN sin, TIN tin, SPIN स्पिन। ये एस जो शॉर्ट फॉर्म वाले वर्ड्स होते इस तरीके के जो वर्ड हैं उनको भी मैंने पढ़ाया है, उसका भी मैंने वीडियो एक्स्ट्रा बनाया है। जो हाफ वर्ड होते हैं आप उसमें से जो इंग्लिश मेरा प्लेलिस्ट वीडियो आप देखेंगे, इंग्लिश सिलेबस, इंग्लिश फॉर किड्स, उस प्लेलिस्ट में आपको सारे जो वीडियो मैं इंग्लिश के बनाती हूँ वो आपको मिल जाएंगे, तो आप वहां से देख लीजिएगा प्लीज। IP एप, DIP डेप, NIP नेप, LIP लेप, HIP हिप, RIP रिप, SIP सिप, TIP टिप, IT इट, BIT बिट, FIT फिट, HIT हिट, KNIT नेट, LIT लिट, PIT पिट, KIT किट। ईल साउंड, ILL ईल, DILL डील, FILL फील, GILL गिल, HILL हिल, KILL किल, MILL मिल, CHILL चिल। आई होप कि आपको ये आई साउंड अच्छे से लर्न हो गया होगा। नहीं लर्न हुआ होगा, एक बार में नहीं हो पाता, आप प्लीज ये सारे वर्ड्स राइट डाउन कर लीजिएगा। बच्चों को अच्छे से राइट करवा के कई बार रिवीजन कराइएगा और उनको कंफर्म कीजिएगा एक एक वर्ड्स। कुछ प्रॉब्लम है मेरे, आप इंग्लिश सिलेबस है, इंग्लिश टीचिंग, उसमें आप प्ले लिस्ट में आप देख लीजिए इंग्लिश फॉर किड्स, तो वहाँ पे सारी आपको इंग्लिश से रिलेटेड बच्चों के लिए जो इंग्लिश सब्जेक्ट है, बच्चों के कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो क्लास 1, 2, 3 तक के, वो सारे वीडियोस मैंने बनाए हैं। तो प्लीज़ यदि मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करेंगे, जिससे कि मेरे सारे नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे और आप मेरे सारे प्ले लिस्ट से वीडियोज़ देख सकते हैं, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स एंड साइंस। थैंक यू वंस अगेन वॉचिंग माई वीडियो। हैव अ नाइस डे।